बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब बच्चे? खैरियत से हैं? मैं उम्मीद करता हूँ यकीनन आप सब बच्चे अल्लाह ताला के फजल करम से खैरियत से होंगे। स्टूडेंट्स, एफएससी फिजिक्स चैप्टर नंबर 8 पार्ट 1 वेव, जिसका वेरी नेक्स्ट टॉपिक आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है इफेक्ट्स ऑफ साउंड ऑन स्पीड, मतलब इफेक्ट्स ऑन स्पीड ऑफ साउंड, ये हम आज डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम स्पीड ऑफ साउंड के ऊपर जो इफेक्ट ऑफ प्रेशर है इसको डिस्कस करेंगे। फिर इफेक्ट ऑफ डेंसिटी इसको डिस्कस करेंगे। फिर इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन स्पीड ऑफ साउंड इन गैसेस और एयर। गैस भी कह सकते हैं आप, एयर भी कह सकते हैं, एयर गैस है। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं इफेक्ट ऑफ प्रेशर ऑन स्पीड ऑफ साउंड। ये वेरी इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन प्लस एमसीक्यूज के तौर पे स्टूडेंट्स आप याद करेंगे। एज वी नो, जैसा कि हम जानते हैं लास्ट टाइम हमने स्पीड ऑफ साउंड इन एयर में ये इक्वेशन डिस्कस की हुई है, v स्पीड इज इक्वल टू गामा p ओवर डेंसिटी स्क्वायर रूट। अगर यहाँ पे हम देखें तो चूंकि प्रेशर जो है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू डेंसिटी है। वो कैसे? यहाँ पे डेंसिटी डिवाइड हो रहा है, दूसरी साइड पे शिफ्ट करें तो मल्टीप्लाई होगा। डेंसिटी और प्रेशर का आपस में रिलेशन क्या हो गया? ये डायरेक्टली रिलेशन में हो जाता है। तो बाय इंक्रीज इन प्रेशर, जब आप प्रेशर बढ़ाएंगे तो उस दौरान डेंसिटी ऑफ गैस आल्सो इंक्रीजेस, वो भी बढ़ जाती है। तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि स्पीड ऑफ साउंड के ऊपर तो इफेक्ट ही ना हुआ, प्रेशर बढ़ाने से डेंसिटी बढ़ जाती है, इसमें कोई डिफरेंस ही नहीं आ रहा, जिसकी वजह से हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि स्पीड ऑफ साउंड रिमेन सेम ड्यू टू प्रेशर। प्रेशर के इंक्रीज या डिक्रीज करने पे स्पीड ऑफ साउंड के अंदर कोई फर्क नहीं आएगा। वजह क्या है? वजह ये है कि प्रेशर और डेंसिटी दोनों डायरेक्ट रिलेशन में हैं, और जब दोनों डायरेक्ट रिलेशन में हैं तो इस दौरान v के साथ कोई इनवर्स रिलेशन बनता ही नहीं है। हम कहते हैं कि स्पीड ऑफ साउंड रिमेन सेम, प्रेशर हैज नो इफेक्ट। इसका मतलब ये हुआ कि प्रेशर जो है वो स्पीड ऑफ साउंड के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं रखता। वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है और ये एनुअल में बहुत दफा रिपीट हो चुका है। इसके बाद वेरी नेक्स्ट हमारे पास सेकंड पॉइंट है इफेक्ट ऑफ डेंसिटी। स्टूडेंट्स, इसको भी आप एज अ शॉर्ट क्वेश्चन प्लस एमसीक्यू याद करेंगे। डेंसिटी का इफेक्ट हम देख लेते हैं एट कांस्टेंट टेंपरेचर। अगर हम टेंपरेचर कांस्टेंट रखें, ना बढ़ाएं ना कम करें, तो प्रेशर ऑफ गैस हैविंग सेम वैल्यू ऑफ गामा, तो प्रेशर पहले भी कोई इफेक्ट नहीं करता इसकी स्पीड ऑफ साउंड के ऊपर, गामा के लिए इसकी जो वैल्यू है वो फिर सेम रहेगी। एंड स्पीड इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर रूट ऑफ डेंसिटी, और जो स्पीड है ये डेंसिटी के स्क्वायर रूट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। हेंस मतलब ये हुआ कि स्मॉलर द डेंसिटी, अगर डेंसिटी स्मॉलर होती है तो फिर स्पीड क्या होगी? ये ग्रेटर विल बी द स्पीड, स्पीड ऑफ साउंड जो है वो ग्रेटर होगी। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है स्टूडेंट्स, आप अच्छे तरीके से याद करें। इक्वेशन यहां पे भी हम वही रिपीट करते हैं, v इज इक्वल टू गामा p ओवर डेंसिटी। गामा और p हमने कहा ये कांस्टेंट है, क्योंकि गामा खुद एक कांस्टेंट वैल्यू है। एयर के लिए 1.41 कल हमने लास्ट टाइम टॉपिक में डिस्कस किया था डायटोमिक के लिए, और p प्रेशर है, प्रेशर ऑफ गैस का इफेक्ट ही नहीं होता, इसलिए ये भी सेम है, कांस्टेंट रहेगा। और हमने यहां पे बताया भी है प्रेशर ऑफ गैस सेम वैल्यू होगी। तो जब ये सेम है इट्स मीन दैट ये कांस्टेंट है। पीछे क्या रहेगा? 1 ओवर स्क्वायर रूट डेंसिटी, तो 1 ओवर स्क्वायर रूट डेंसिटी का फिर इसके साथ क्या रिलेशन बना? ये डिवाइड हो रहा है, इट्स मीन दैट द स्पीड इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर रूट ऑफ डेंसिटी। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, आप अच्छे तरीके से याद करेंगे। एक और इंतहाई एमसीक्यू इंपॉर्टेंट है, स्पीड ऑफ साउंड इन हाइड्रोजन इज 4 टाइम्स टू इट्स स्पीड इन ऑक्सीजन। याद रखें कि हाइड्रोजन के अंदर, हाइड्रोजन भी गैस है, हाइड्रोजन गैस में
स्पीड ऑफ साउंड 4 गुना ज्यादा होती है इसकी निस्बत स्पीड ऑफ साउंड इन ऑक्सीजन की निस्बत। वजह क्या है? वजह ये है कि डेंसिटी ऑफ ऑक्सीजन इज 16 टाइम्स ऑफ हाइड्रोजन। डेंसिटी जो है ऑक्सीजन की ये 16 गुना ज्यादा होती है हाइड्रोजन से। तो जब डेंसिटी ज्यादा होगी स्पीड ऑफ साउंड कम होगी। इसीलिए हम कहते हैं कि ऑक्सीजन की डेंसिटी ज्यादा है इसलिए ऑक्सीजन में स्पीड ऑफ साउंड कम है। हाइड्रोजन की डेंसिटी कम है और हाइड्रोजन में डेंसिटी कम होने की वजह से इनवर्स रिलेशन में स्पीड ऑफ साउंड इन हाइड्रोजन ग्रेटर होगी। ये भी आप एज एन एमसीक्यू स्टूडेंट्स याद रखेंगे। यहाँ पे मैं हाईलाइट भी कर देता हूँ 4 टाइम्स। और हाइड्रोजन में स्पीड ऑफ साउंड ज्यादा होती है। उसकी वजह ये है कि जो डेंसिटी है हाइड्रोजन की ये 16 टाइम्स ज्यादा होती है। डेंसिटी ज्यादा होने से स्पीड ऑक्सीजन में कम हो जाती है। चलते हैं नेक्स्ट थर्ड पॉइंट है तीसरा इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। ये वेरी इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पे स्टूडेंट्स आप याद करेंगे। ऑन स्पीड ऑफ साउंड इन गैस और एयर, ये पूरा हमारा टॉपिक बनता है इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन स्पीड ऑफ साउंड इन गैस या एयर। व्हेन अ गैस इज हीटेड, जब आप गैस को हीट करते हैं कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर, प्रेशर नहीं बढ़ाना, प्रेशर आपने कांस्टेंट रखना है और सिर्फ उसको हम हीट करें गैस को, उस दौरान होता ये है कि हीट करने पे जो गैसेस है वो बेटा एक्सपैंड होती है। तो देन इट्स वॉल्यूम इज इंक्रीज। जब एक्सपैंड भी वो वॉल्यूम ज्यादा घेरेगी, ज्यादा ऑक्यूपाई करेगी। इट्स मीन कि वॉल्यूम जो है वो इंक्रीज होगा, डेंसिटी जो है वो डिक्रीज हो जाएगी। और जब डेंसिटी डिक्रीज होगी तो हमारे पास एक फार्मूला है वॉल्यूम और डेंसिटी का आपस में रिलेशन। अगर आप देखें तो हम पढ़ते आए हैं डेंसिटी इज इक्वल टू मास पर यूनिट वॉल्यूम। अब यहाँ पे देखें डेंसिटी और वॉल्यूम आपस में क्या है? इनवर्स है। हमने कहा कि वॉल्यूम बढ़ता है तो डेंसिटी क्या हो जाएगी? डिक्रीज, डेंसिटी कम हो जाती है। फार्मूला हमारे पास वही है ऑलरेडी, v स्पीड इज इक्वल टू गामा p ओवर डेंसिटी स्क्वायर। सो स्पीड ऑफ साउंड इंक्रीजेस, इसका मतलब ये हुआ कि स्पीड ऑफ साउंड टेंपरेचर बढ़ाने से वॉल्यूम बढ़ा, डेंसिटी कम हुई। जब डेंसिटी कम होगी तो स्पीड क्या होती है? बढ़ती है। इस रिलेशन में अगर आप देखें डेंसिटी कम हुई तो स्पीड बढ़ी। डेंसिटी क्यों कम हुई? वॉल्यूम बढ़ा, वॉल्यूम बढ़ने से डेंसिटी कम, क्योंकि वॉल्यूम और डेंसिटी का आपस में इनवर्स रिलेशन। तो स्पीड ऑफ साउंड इंक्रीजेस विद इंक्रीज इन टेंपरेचर। और ये क्यों हुआ कि हमने टेंपरेचर बढ़ाया, हीट दी, टेंपरेचर बढ़ाने से वॉल्यूम बढ़ा, वॉल्यूम बढ़ने से डेंसिटी कम हुई, डेंसिटी कम होने से स्पीड ज्यादा हो जाती है, क्योंकि डेंसिटी और स्पीड का इनवर्स उलट रिलेशन। अगर हम फर्ज कर लें कि v नॉट जो है स्पीड ऑफ साउंड है लेकिन 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे, और vt जो है स्पीड ऑफ साउंड है लेकिन t टेंपरेचर, सम टेंपरेचर हमारे पास डिग्री सेंटीग्रेड में, और रो नॉट डेंसिटी ऑफ स्पीड एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड, रो t ये डेंसिटी ऑफ स्पीड ऑफ साउंड एट t डिग्री सेंटीग्रेड। अब प्रेशर के लिए हमने क्यों नहीं लिया? क्योंकि प्रेशर का कोई इफेक्ट ही नहीं होता स्पीड ऑफ साउंड पर, इसलिए हम इन दो चीजों को डिस्कस करते हैं। तो फिर ये जो आपके पास इक्वेशन थी अब जनरल इक्वेशन v इज इक्वल टू गामा p ओवर, अब यहाँ पे चूंकि v नॉट लगा रहे हैं तो डेंसिटी कौन सी होगी? 0 टेंपरेचर वाली रो नॉट। और अगर आप टेंपरेचर के लिहाज से इसके लिए vt दो, तो फिर आपके पास ये इक्वेशन क्या बनेगी? इक्वेशन नंबर 2 ये बन जाएगी गामा p ओवर रो t। दोनों इक्वेशन को आप क्या करें? डिवाइड करते हैं। डिवाइडिंग इक्वेशन 2 बाय 1, लेफ्ट साइड को लेफ्ट साइड पे डिवाइड करते हैं, राइट को राइट पे। v2 ये आपके पास है vt, ये इक्वेशन नंबर 2 है। इक्वेशन नंबर 2 की लेफ्ट साइड पे इक्वेशन नंबर 1 की लेफ्ट साइड डिवाइड करते हैं, इक्वेशन नंबर 2 की राइट साइड पे इक्वेशन नंबर 1 की राइट साइड डिवाइड करते हैं। इससे होगा ये डिनोमिनेटर का डिनोमिनेटर एक साइड ऊपर शिफ्ट होगा, क्योंकि ये भी स्क्वायर रूट में ये भी स्क्वायर रूट, एक ही आप स्क्वायर रूट लिख सकते हैं और सारी वैल्यूज को आप क्या लिखेंगे? गामा p ओवर रो नॉट मल्टीप्लाई रो नॉट ओवर गामा p, गामा p से गामा p कैंसिल, रो नॉट ओवर रो t। ये आपके पास एक नई इक्वेशन आ जाएगी, इसको आप इक्वेशन नंबर 3 का नाम देंगे। इफ v नॉट, ये क्या यहाँ पे आप जो v नॉट है इसको हम अगर कहते हैं कि ये वॉल्यूम है
ऑफ गैस 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे, और Vg ये वॉल्यूम है ऑफ गैस है एट सम टेम्परेचर T पे। तो एज वी नो, जैसा कि हम जानते हैं, आपने स्कूल लेवल की फिजिक्स 9th क्लास की फिजिक्स में भी पढ़ा होगा कि वॉल्यूम एक्सपेंशन बाय हीटिंग द गैस, गैस को जब हम हीट करते हैं तो वॉल्यूम एक्सपेंड करता है, और ये इक्वेशन आपको वहां से याद होनी चाहिए। Vg वॉल्यूम एट टेम्परेचर इज इक्वल टू V नॉट वॉल्यूम एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड इनटू 1 प्लस बीटा T। बीटा क्या है यहाँ पे? बीटा स्टूडेंट्स कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम है। कौन सा? कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपेंशन। तो वॉल्यूम एक्सपैंड कर जाता है जब आप टेंपरेचर देते हैं गैसेस को। तो इस वैल्यूज की जो वैल्यू है वो कितनी होती है? बीटा इज इक्वल टू 1 ओवर 273, 1 ओवर 273। ये आपके पास एमसीक्यू के तौर पे भी आ गया पॉइंट। तो जब इसकी वैल्यू ये है तो अब आप इक्वेशन की आपकी स्टूडेंट्स ये बन जाएगी Vg इज इक्वल टू V नॉट एज इट 1 भी एज इट प्लस बीटा नहीं लिखेंगे, बीटा की जगह हमने क्या लिख दिया 1 ओवर 273 और साथ t जो है ये एज इट है। आप t ओवर 273 भी लिख सकते हैं। तो इससे आगे हम डिस्कस कर लेते हैं नेक्स्ट। जी स्टूडेंट्स, जब हमने ये बीटा की वैल्यू पुट की 1 ओवर 273 कहां पे? इस अब इक्वेशन में Vt इज इक्वल टू V नॉट इनटू 1 प्लस बीटा की जगह हमने 1 ओवर 273 इनटू t लिखा। तो इसके बाद चूंकि हम पढ़ चुके हैं वॉल्यूम जो है वो किसके इक्वल होता है? मास ओवर डेंसिटी। अगर हम वॉल्यूम लेते हैं 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे तो मास चूंकि कांस्टेंट रहता है गैस का, और डेंसिटी आपके पास रो नॉट आ जाएगी। इसी तरह अगर हम टेंपरेचर पे वॉल्यूम लेते हैं Vt इज इक्वल टू ये m ओवर रो t होगा। तो आप वही इक्वेशन फिर यूज करें, ये वाली Vt इज इक्वल टू V नॉट इनटू 1 प्लस 1 ओवर 273 इनटू t। तो Vt की जगह आप ये Vt की वैल्यू लगा दें। देखो इक्वेशन हमारे पास क्या है? Vt इज इक्वल टू V नॉट 1 प्लस 1 ओवर 273 t। Vt की जगह पे हम लिखेंगे m ओवर रो t इज इक्वल टू रो नॉट की जगह पे हम क्या लिखेंगे? V नॉट की जगह पे हम क्या लिखेंगे? ये V नॉट की वैल्यू m ओवर रो नॉट। तो m से m कैंसिल हो जाएगा, बीच में हमारे पास ये जो रो नॉट है ये राइट साइड पे हो रही है डिवाइड, इसको लेफ्ट साइड पे शिफ्ट करें तो ये मल्टीपल है। इट्स मीन दैट कि रो नॉट ओवर रो t इज इक्वल टू, इधर पीछे क्या रहेगा? सिर्फ ये वाला वैल्यू। ये इक्वेशन नंबर 3 के बाद अब 4 बन जाएगी। इक्वेशन नंबर 4 के अंदर वो कहते हैं आप क्या करें? आपको पुट दिस वैल्यू इन इक्वेशन 3। ये इक्वेशन 4 से रो नॉट ओवर रो t की वैल्यू आई है 1 प्लस t ओवर 273। ये आप इक्वेशन नंबर 3 के अंदर ये देखिए, इक्वेशन नंबर 3 क्या थी? Vt ओवर V नॉट रो नॉट ओवर रो t का स्क्वायर। इस स्क्वायर रूट के अंदर ये जो रो नॉट ओवर रो t है ये आप पुट कर दें। रो नॉट ओवर रो t क्या है? 1 प्लस 273। तो इस तरह से हम क्या करेंगे? Vt ओवर V नॉट इनटू स्क्वायर रूट तो वही रहा, सिर्फ जहां पे अंदर इक्वेशन 3 में रो नॉट ओवर रो t था वहां पे रो नॉट ओवर रो t की ये वैल्यू हमने पुट कर दी। इसको इक्वेशन नंबर 5 का नाम दे दें। अब अगर आप इसका एलसीएम ले तो ये बनता है 273, और इसको सॉल्व करें तो बनेगा 273 प्लस t। तो हम क्या करते हैं, नीचे चूंकि आपके पास टेंपरेचर है ही 273 है, इसको आप अगर ऐड करते हैं 0 डिग्री सेंटीग्रेड में, और 0 डिग्री सेंटीग्रेड कुछ होता ही नहीं है, मतलब 0 को आप प्लस करें माइनस करें इसका क्या कुछ भी नहीं होता। इट्स मीन ये 0 डिग्री सेंटीग्रेड प्लस 273 इसको लिख दें, और ऊपर तो ऑलरेडी आप जब एलसीएम लेंगे तो ये 273 प्लस t डिग्री सेंटीग्रेड बनेगा। ऊपर वाले चूंकि t डिग्री सेंटीग्रेड टेंपरेचर पे है, आप इसको कंबाइन शॉर्ट फॉर्म में जनरली क्या लिख सकते हैं कि ये t टेंपरेचर है और नीचे वो टेंपरेचर है जो आप 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे ले रहे हैं। तो इस तरह से अगर आप ये आपके पास अब इक्वेशन नंबर 5 को थोड़ा सा हमने सिंपलीफाई किया, इक्वेशन नंबर 6 बन गई। इक्वेशन नंबर 6 हमें बताती है कि जो स्पीड ऑफ साउंड है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है टू द स्क्वायर रूट ऑफ टेंपरेचर के। ये स्क्वायर रूट ऑफ टेंपरेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ऊपर Vt है तो ये भी ऊपर T टेंपरेचर, नीचे V नॉट है तो नीचे टेंपरेचर भी क्या है
टी नॉट, ये डायरेक्ट ऐसे रिलेशन खुद ब खुद ही ऑटोमेटिकली सॉल्यूशन से आ जाता है। मतलब जब हम सिंपलीफाई कर रहे हैं तो खुद ब खुद ये देखें ऊपर भी टी था तो ऊपर टी आ जाएगा और नीचे भी नॉट है तो नीचे टी नॉट आ जाएगा। अब स्पीड ऑफ साउंड एट टी टेंपरेचर डिग्री सेंटीग्रेड में हम देख लेते हैं यूजिंग इक्वेशन नंबर 5। इक्वेशन नंबर 5 आपके पास क्या है प्लस टी ओवर 270 स्क्वायर रूट, इसको हम यूज करते हैं स्क्वायर रूट की जगह हम स्टूडेंट्स लिख सकते हैं 1 ओवर 2, क्योंकि आप स्टूडेंट्स पढ़ चुके हैं स्क्वायर रूट किसके इक्वल होता है 1 ओवर 2 की। अब हमने स्क्वायर रूट नहीं लगाया, इसकी जगह पे मैंने क्या लिख दिया 1 ओवर 2। हमने लास्ट टाइम टॉपिक में स्पीड ऑफ साउंड इन एयर के अंदर भी यूज किया था बायनोमियल एक्सपेंशन, वो क्या था 1 प्लस x की पावर n। हम क्या लिखते हैं 1 प्लस पावर मल्टीप्लाई बाय वेरिएबल प्लस अप टू सो ऑन हायर वैल्यू। हायर वैल्यू हम नेगलेक्ट कर देते होते हैं यहाँ पे क्योंकि वेरी स्मॉल वैल्यू आती है। तो यहाँ पे भी अगर आप ये ओवर करें vt ओवर v नॉट एज इज इक्वल टू p एज इस लिहाज से 1 प्लस x, x की जगह आपके पास क्या है t ओवर 270, n की जगह आपके पास क्या है 1 ओवर 2, तो आप लिखेंगे 1 प्लस n x था, इधर आप लिखेंगे n की जगह 1 ओवर 2, x की जगह आपके पास t ओवर 270 प्लस आप सो हम नेगलेक्ट कर देंगे। इस तरह से जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये vt एज इट रहने देंगे क्योंकि हम स्पीड ऑफ साउंड एट t की टेंपरेचर पे ले रहे हैं, ये हमने फाइंड आउट करना है। v नॉट इस साइड पे क्या हो रहा है ये डिवाइड दूसरी साइड पे शिफ्ट करें 1 के साथ मल्टीप्लाई होकर v नॉट प्लस यहाँ पे 2 मल्टीप्लाई बाय 273 546 आ जाएगा, v नॉट यहाँ पे भी मल्टीप्लाई है तो v नॉट मल्टीप्लाई बाय t, ये एज इट आ जाएगा। अब अगर आप यहाँ पे देखें तो हमने लास्ट में डिस्कस किया था स्पीड ऑफ साउंड इन एयर v नॉट इज इक्वल टू 332 मीटर पर सेकंड, ये आपके पास वैल्यू आती है 0 डिग्री सेंटीग्रेड पे स्पीड ऑफ साउंड इन एयर 332 जो कि एक्सपेरिमेंटल वैल्यू। तो अगर आप इस v की जगह पे ये पुट कर दें, अब आप कहेंगे सर यहाँ पे फर्स्ट टर्म में v की जगह आपने पुट नहीं किया, उसकी वजह ये है ये टेंपरेचर के साथ इन्वॉल्व है इसलिए हम यहाँ पे इसको पुट करेंगे। तो इसको सॉल्व करने से 0.61 t आ जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि जब अगर आप टेंपरेचर 1 डिग्री सेंटीग्रेड भी बढ़ाते हैं तो उस दौरान स्पीड के अंदर कितना इजाफा हो जाएगा v नॉट प्लस इतना इजाफा हो जाएगा कितना 0.61। तो ये बात हमने लिख दी है। इस रिलेशन शो दैट ये रिलेशन बताता है कि विद राइज इन 1 सेल्सियस डिग्री टेंपरेचर स्पीड ऑफ साउंड इंक्रीज्ड बाय 0.61 मीटर पर सेकंड। इस तरह से हमारा टॉपिक भी था इफेक्ट ऑफ टेंपरेचर ऑन स्पीड ऑफ साउंड इन एयर या गैस कंप्लीट हुआ। यहां से स्टार्ट करना है आपने ये इसकी ये सारी डिटेल, उसके बाद फिर ये वाली सारी डिटेल, उसके बाद फिर आपने यहाँ पे आ जाना है और इसको इस्तेमाल करते हुए सारा ये डेरिवेशन यहाँ तक कंप्लीट आपका वेरी इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है। आप सब बच्चों ने बड़े अच्छे तरीके से स्टूडेंट्स इसको याद कर लेना है और इस तरह से आज का हमारा जो टॉपिक था फिजिक्स का वो एंड हुआ। इंशाल्लाह दिन की रही तो नेक्स्ट टॉपिक की डिस्कशन में मुलाकात होगी और बात होगी। अल्लाह पाक हम सबका हामी नासिर हो। अल्लाह हाफिज़ स्टूडेंट्स।